देखो यार, मम्मी पापा से जिद करके या फिर पैसे जोड़कर हम बाइक तो ले लेते हैं, पर फिर प्रॉब्लम यहाँ आ जाती है कि वो कौन कौन से मॉडिफिकेशंस हैं जो हम अपनी बाइक में करा सकते हैं, जिससे कि हमारी बाइक और भी खतरनाक हो जाए और हम मामुओं के चालान से भी बच जाएं। सो डोंट वरी, आपका अननोन है ना। सो सबसे पहली छेड़छाड़ जो आप लोग कर सकते हो वो है स्वैपिंग टायर्स। हाँ, आपने सही सुना, आप अपनी पसंद से पतला या फिर मोटा टायर भी लगवा सकते हो, पर थोड़ा बाइक के हिसाब से। हाँ, अब ऐसा नहीं कि आप अपनी स्प्लेंडर में ट्रैक्टर का टायर लगा के चला रहे हो, क्योंकि वो तो इजी टू स्पॉट हो जाएगा ना यार। नेक्स्ट वन इज